अरे देवा, ऐसा है, चुपचाप आकर इधर पत्ता फेंक दो, मार एकदम खांसते खांसते मरे जा रहे हो। सुनो बेटा, पैसा बहुत हार गए, नौटंकी ज्यादा मत करना। अरे यार पैसा तो हम भी बहुत हार गए, लाओ यार एक बीड़ी पिलाओ उनका। बाप रे। अरे साला, ये तो पूरा पैसा लपेटे जा रहा है, कुछ तो करना पड़ेगा। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। अबे साले, बड़े खतरनाक लोग हैं। अबे कहाँ गया बे? मेरा बंदूक लगा, साला मेरी नौकरी चली जाएगी बे।